पायल जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है मैंने। शायरी की एक लाइन भी अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मोहब्बत में किसी का इंतज़ार न करना, मोहब्बत में किसी का इंतज़ार न करना, गर हो सके तो किसी से प्यार न करना। कुछ नहीं मिलता किसी से मोहब्बत करके, कुछ नहीं मिलता किसी से मोहब्बत करके, खुद की ज़िंदगी इस पर बेकार मत करना, इस पर बेकार मत करना। आई लव यू जान।